ना ही इंडिया की फास्टेस्ट ट्रेन वंदे भारत है और ना ही वंदे भारत में सोने की जगह है और ना ही ये इतनी ज़्यादा मजबूत है और ना कोई इंजन है। तो फिर इंडिया की सबसे एडवांस ट्रेन कौन सी है? तो वो है रैपिड रेल। जी हाँ, ये वंदे भारत से भी ज़्यादा एडवांस ट्रेन है। रैपिड रेल की शुरुआत अगले साल मार्च में होने जा रही है और ये हवा में चलेगी। वो इसलिए कि इसकी सभी ट्रैक स्पेशल हैं और वो हवा में ही बनाए जा रहे हैं। रैपिड रेल से दिल्ली टू मेट्रो लगने वाले 3 घंटे के सफ़र को सिर्फ 50 मिनट में तय किया जाएगा और इसमें एक से एक सुविधा होगी और अब ये वंदे भारत को टक्कर देगी और कुछ सालों में इससे भी एडवांस ट्रेन्स आपको देखने को मिलेगी। वीडियो ठीक लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें।